गिरिडीह में मौसम के मिजाज ने बुधवार की दोपहर में करवट ली और झमाझम बारिश से मौसम सुहाना हो गया। मौसम में बदलाव से लोगों ने गर्मी और उमस से राहत की सांस ली। गरज के साथ जोरदार बारिश से मौसम कूल हो गया है। गौरतलब है कि आज सुबह से ही तीखी धूप, गर्मी और उमस से लोग परेशान थे। दोपहर से पहले तक सूर्य की तपिश के कारण लोग घर से बाहर निकलने से परहेज कर रहे थे। इसके बाद आसमान में काले बादल छाने लगे, हल्की हल्की हवाएं चलने लगी। इससे लोगों को थोड़ा सुकून मिल रहा था। देखते ही देखते मौसम का मिजाज बदला और आंधी तूफान के साथ जोरदार बारिश होने लगी। इस दौरान बादल भी गरजे।